पाकिस्तानी तुर्की गया तो कहता है कि मैंने जब दौरान नमाज पिछली सफ़ों से बच्चों को हंसते हुए उनकी आवाज़ें सुनी तो मुझे अंदाज़ा हो गया कि इन्होंने अपने आने वाली नस्ल को बचा लिया। तो यहाँ पर बच्चे अगर हंसें भी तो उनकी हंसी को अपनी खुशगवारी समझें। ये नस्ल अगर इसे हमने अभी यहाँ ना लाया तो कल ये गली के नुक्कड़ में बैठ के चर्च शराब पी रहे होंगे या कागज़ के टुकड़े पे अपना नंबर लिख के गर्ल्स कॉलेज के सामने तकसीम कर रहे होंगे। तो ये आपकी खुशनसीबी है कि आपके बच्चे खुशी खुशी हसनैन करीमैन की पैरवी करते हुए इन महफिलों में आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह।